अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे आप लोग? उम्मीद आप लोग सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। तो इसी के साथ जो है A.A फैमिली आपको सबसे पहले खुशामदीद करते हैं। आज अब हम आ गए अपने ओल्ड कंटेंट पे। आप लोग को एंजॉय आएगा कि मतलब हम लोग जो कवरेज करते थे बर्ड्स मार्केट और डॉग मार्केट की, अब हम लोग उस कंटेंट पे आ गए। लेकिन हमारी किस्मत कि आज हम लोग आए तो आप ये पूरा पीछे देख सकते हैं जो लालू खेत बर्ड्स मार्केट लगती थी, आज वो पूरी नहीं लगी, मुहर्रम की वजह से। एक कुछ मार्केट लगे तो कुछ मार्केट की मैं आपको कवरेज करके दिखा दूँ। चले इसी के साथ ये लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आप ये देख सकते हैं कबूतर, जो कबूतर के शौकीन होते हैं, ये देखें भाई कबूतर चेक कर रहे हैं। सबसे पहले भाई ये कौन सी नस्ल कहलाती है? हाँ ये पिलका। और ये वाला जो भाई के हाथ में काला काला दे दी दिखाना तो इसको। ये आप इसको कबूतर को देख सकते हैं, माशाल्लाह पूरे परों में और खूबसूरत है। सही है, देसी बोला जा रहा है इसको। सही है, इसकी आँख से पकड़ा जाता है। लाल आँख का कबूतर है। सही है, आप देख सकते हैं लाल आँख का कबूतर है। मेरे हाथ में माइक है तो इस वजह से मैं पकड़ नहीं आ रहा है। ये देख लें। सही है भाई, ये लो भाईजान। सही है, कबूतर की शौकीन यहाँ देख रहे हैं। और बाकी इसके अलावा जो है मैना, ये जो चिड़ियाएँ होती हैं जो हमारे ऐसे ही खुले माशरे में उड़ रही हैं, ये उनको कैद कर लेते हैं। और उसके बाद जो ये देखें एक के ऊपर एक लदी हुई है। उसके बाद जो है ये इनको जो है जो लोग छोड़ते हैं सवाब कमाने के लिए, देखें मैना भी है। और ये देखें भाई पिंजरे भी लोग यहाँ सेल कर रहे होते हैं। देखें कबूतर नेट में लेके खड़ा हुआ है भाई। और उसके अलावा जो है ये देखें ये लके हैं। सही है, ज़्यादातर इसमें लके ही हैं, वो करबलाई है और बाकी लके वगैरह है। सही है, मिट्टू का पूछ चलते हैं। देखें एक मिट्टू भी आया हुआ है, टेम्ड है। सही है, अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हैं? थोड़ा ज़ोर से बोलेंगे। अच्छा, ये मिट्टू कितने का बेच रहे हैं आप? ये जोड़ा 45,000 रुपये। जोड़ा 45,000 रुपये का। टेम्ड है, इसको हाथ में उठाएंगे। ये देख लें भाई, ये टेम्ड है माशाल्लाह से, खूबसूरत पहाड़ी का रॉ का दाना है। भाई आपका मोबाइल नंबर है आपके पास? मोबाइल नंबर ने क्या नाम है आपका? शौकत नाम है। आप माशाल्लाह तोता देख लें, तोता बहुत अच्छा है। सही है, ये देखो भाई। सही है, पहाड़ी रॉ का मेल है और वो फीमेल है। सही है, जोड़ा 45,000 रुपये का भाई दे रहे हैं। जिसको चाहिए वो लालू खेत बर्ड्स मार्केट में आके इनसे ले सकता है। मैंने आपको जगहें बता दी कि अभी कहाँ मुहर्रम कहते मार्केट लगी हुई है, लालू खेत पुल के नीचे लगी हुई है। एक और के पास आपके पास फीमेल है। सही है, और ये कौन सा है? ये देसी है। अच्छा, ये भी इनका ही है। सही है, ये भी। अच्छा, ये भी शौकत भाई का ही है, तो आप आके देख लें और ले सकते हैं यहाँ से बाबू भी आके। तो चले आगे चलते हैं इसी के साथ। अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है भाई आपके? थोड़ा ज़ोर से बोलेंगे जी, ठीक ठाक। अच्छा, ये आप येलो के कुछ लाए हैं, ये पट्टे हैं अभी? ये पट्टे हैं 8-9 महीने। 8-9 महीने के पट्टे हैं, देसी के येलो है ना ये? जी। अच्छा, क्या मांग रहे हैं आप इसकी डिमांड? 25,000 रुपये। 25,000 रुपये पर पीस, चाहे वो कोई सा भी हो। अच्छा, आप अपना इसमें से ये जो एक है ये टेम है। सही है, बाकी ये टेम है मगर डरते हैं थोड़ा। सेमी टेम्ड हो जाए नहीं। सही है, आप मुझे अपना कॉन्टैक्ट नंबर शेयर करेंगे इसमें? 0342 0342 5318 5318 431। तो भाई इनसे आके ले सकते हैं। आप अपना नाम भी बता दें सर हमारे। नाम मेरा अनीस है, लोकेशन मेरी नॉर्थ नाज़ाबाद। नाम भाई का अनीस है, लोकेशन इनकी नॉर्थ नाज़ाबाद। हम इनसे कांटेक्ट करके आगे ले सकते हैं। और भी हैं आपके पास ये? थे मगर अभी तो ख़त्म हो गए, ये 4 ही बचे। अच्छा, अभी 4 ही हैं। इंशाल्लाह अगर कोई आने वाले वक्त में भी आपको कॉल करे आपके पास हो तो आप उसको डिस्काउंट करके दिएगा हमारे व्यूअर्स को। ठीक है सर। भाई सन कैन्योर लेकर आए हुए, सन कैन्योर और टेम्ड है। सही है, नहीं काटता, ये खेलता वेलता है, वो उसका पता है, इसलिए आपको डरा रहा है। बहुत प्यारा माशाल्लाह पीस है। सही है, सन कैन्योर का। आज मार्केट जो लगी हुई है वो लगी हुई है बेसिकली बहुत छोटी मार्केट है, क्योंकि मुहर्रम है, उनके एहतराम में लोग नहीं आए हुए। सही है, और अभी कुछ मार्केट लगी हुई है, बहुत खूबसूरत है। ये पूरे परों में चाचा पर दिखाएंगे इसको खोल के? आप ये देख सकते हैं पूरे पड़ों में। अच्छा, उड़ भी नहीं रहा है, पला हुआ है आपका। आपके मोबाइल नंबर है चाचू? आपका नाम क्या है? अकरम नाम है भाई का। लालू के बर्ड्स मार्केट में आप हमेशा आते हैं, हर हफ्ते? 12 महीने का काम है। 12 महीने का काम है, आप आगे इनसे ले सकते हैं। सन कैन्योर देखें पूरे पड़ों में, और कहीं उड़ भी नहीं रहा है, और इन्होंने पाँव भी नहीं पकड़े हुए हैं। सही है, बस इन्होंने पाँव में ये बांधा हुआ है कि हाँ यार महंगी चीज़ है, उड़ गया तो मसला। कितने का दे रहे हैं चाचू? 35,000 का दे रहा हूँ, कोई आएगा तो ले आएगा।
कर लेंगे। 35,000 रुपये का दे रहे हैं, कोई आएगा तो रियायत भी कर देंगे भाई। भाई ये लालू के मठ मार्केट में चूजे भी आए हुए हैं, जिसमें फार्मी चूजे भी हैं, देसी चूजे भी हैं, बटेरे भी हैं। सही है, फार्मी बटेर भी है, देसी बटेर भी है। सही है, लोग जो शौकीन है, बत्तखें भी हैं, ये रही बत्तखें। जो शौकीन है लोग लेके जाते हैं, वो चले भी जाते हैं। एक बत्तख का बच्चा निकाल के दिखाएंगे आप? ये देखो, ये बत्तख का बच्चा भी है। सही है, जो लोग लेके जाते हैं वो ले जाते हैं। सही है, देखें ये जल्दी बड़े होते हैं ना, देख लो भाई। सही है, ये बत्तख के क्या मांग रहे हैं आप? 850 रुपये का जोड़ा। और फार्मी चूजों के 100 रुपये का जोड़ा। और ये फार्मी बटेर भी है आप लोग के पास, देसी बटेर भी है 550 रुपये भाई। तो देख ले, इस तरीके से आके ना लोग लेते हैं और शौक करते हैं। यहाँ से बच्चे आके बहुत सारे ले जाते हैं। वो देख लो भाई, कबूतर भी है, लोग कबूतर का शौक करते हैं, जो कबूतर उड़ाते हैं टोलों में, उनका शौक है। अस्सलाम वालेकुम भाई, एक हमें मुर्गी भी दिखी है भाई, ये आपकी मुर्गी है, क्या मांग रहे हैं इसका? 2000 रुपये असील में। इसको आपके पास कॉन्टैक्ट नंबर है, मोबाइल नंबर है? मोबाइल नंबर बता दें। 0318116495 अच्छा, ये आपका 12 महीने का काम है मुर्गियों का? नहीं, हमारा शौक है ये असल में, ये अठारह हम लोग कबूतर का शौक है ना, वो फैंसी कबूतर। अच्छा, फैंसी कबूतर का शौक है। ये आपके पास एक आई भी है, तो आप ये उसके बेचने के लिए आए हो? भी है, मुर्गी भी है। तो जो भाई कबूतरों का शौक है, वो भाई फैंसी कबूतरों का, वो भाई से आके रब्ता करें ज़रूर। आपको फैंसी कबूतर में मिलेंगे, सादे कबूतर में मिलेंगे, जैसा आप बोले वैसे मिल जाएंगे आपको। अच्छा, आप अपना ज़रा वो नाम बताइएगा। मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ है, लांडी का रहायशों में। आपको कबूतर वगैरह सारे मिल जाएंगे हमारे। बस डन हो गया, मोबाइल नंबर भी भाई ने बता दिया। तो यार आप ऐसे आके कॉल करो, फैंसी कबूतर को जो शौक रखते हैं वो लें ज़रूर। सही है, भाई के पास अच्छे पीसीस भी होते हैं। तो भाई ये बजरी है, सही है, ये लोटिनोज है, वो एल्बाइनोज है। सही है, वो क्रीम पर्सनाट है, ये किंग साइज, ये जाल के रेट होते हैं, जाल के रेट में वाले देते हैं। आओ इधर आओ, मुर्गियाँ हैं। सही है, आज बड़ी गुत्तम गुत्ता हुआ है, इस वजह से जो है कवरेज सही नहीं हो पा रही है। तो चलो तोतों के सेक्शन में चलते हैं, आपको तोतों का सेक्शन भी दिखाता हूँ मैं। तो भाई ये ढकनी तीतर भी आए हैं, काला तीतर भी आया है। सही है, ये जो होता है ये ढकनी तीतर कहलाते हैं, काला तीतर है। सही है भाई, हमारे साथ लालू के बर्ड मार्केट में गौर भाई है। सबसे पहले मैं आपका नाम पूछना चलूँगा, नाम क्या है? मेरा नाम शामिर है। आपका नाम शामिर है। शामिर भाई, आप ये परिंदों का 12 महीनों का काम करते 12 हैं? महीने का काम है हमारा। सही है, ये रॉ का ही है या और भी परिंदे आते ये हैं? रॉ है, हमारे पास रिंगनेक भी होते हैं, येलो सही। रिंगनेक भी होते हैं, ब्लू रिंगनेक भी होते हैं, व्हाइट भी होते हैं। अच्छा शामिर भाई, सबसे पहले मैं आपसे इनके रेट पूछना चलूँगा, रेट क्या है इनके? इनके मुख्तलिफ रेट है। ये मेल बैठा हुआ है? ये मेल बैठा हुआ कंट्री वाला, इसकी सही। उम्र है 3 साल। सही। इसकी डिमांड टेम्ड है, सही। नॉन वाइट है, सही। स्टॉकिंग फेस टू फेस है। सही। 33,000 रुपये डिमांड है। आपके व्यूअर्स को 32,000 रुपये फाइनल दे देंगे, 32 का। भाई ने पहले ही डिस्काउंट दे दिया। अच्छा, इसके जो आपके हाथ में बैठी हुई है, फीमेल है मेल है? ये तो मेल लग रहा है वैसे। ये मेल है, हाँ ये मेल है। इसके 25,000 रुपये, ये भी टॉकिंग पे। ये टॉकिंग पर है, लेकिन ये अभी छोटा बच्चा है ना, इस वजह से, क्योंकि आपको हेड बता देता है कि ये मेल है फीमेल है। और ये फीमेल है। हाँ, ये फीमेल है। 22,000 रुपये डिमांड है। व्यूअर्स के लिए 20,000 रुपये हो जाएंगे। और ये एक और बैठा ये हुआ भी है। मेल है, ये लेकिन 8 महीने का मेल है। अरे इसके शामिर भाई, कोई 20,000 आपसे लेगा जैसे जो है रिंग नेक हो गया कुछ भी, तो आप उसको कमी बेची करते हैं? बेची बिल्कुल करेंगे। सबसे पहले शामिर भाई अपना कॉन्टैक्ट नंबर बताइए। 0312271539। शामिर भाई, कोई भी हमारा व्यूअर्स है A.A फैमिली का नाम ले तो उसको स्पेशल डिस्काउंट देना है आपने। स्पेशल डिस्काउंट देंगे। सही है भाई, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। भाई ये शिकरा है या औकाब है? बाज है, बाज भी आया हुआ है, ये देखें। सही है, ये कितने का है? 8,000 रुपये का। 8,000 रुपये का बाज है। तो भाई अब हम अब्दुल्ला भाई के साथ हैं। सही है, तो अब्दुल्ला भाई कुछ बच्चे लेकर आए हुए। सही है भाई माशाल्लाह बच्चे लेके आया था अच्छे खासे क्वांटिटी में, तकरीबन 13-14 बच्चे थे पहाड़ी के। ये सारे खत्म हो चुके हैं। अब्दुल्ला भाई, एक आखिरी ये बच्चा नियर टू सेल का बच्चा बड़ा हुआ है, 100 फूड खाता हुआ बच्चा है। सही है, आपके व्यूवर्स को दिया जाएगा सिर्फ 12,500 का। ये हरे का बच्चा लोकल ब्रीड है, सिर्फ 4,000 रुपये का। माशाल्लाह। सही है, माशाल्लाह लोकल बच्चा 110%। अच्छा, ये फीमेल है। अच्छा, ये फीमेल है। ठीक है, सही है। सही है। और ये बच्चा 50-50 है, मेल फीमेल। हाँ, इसको तो हेड भी नहीं बताया था ना, अभी तो हेड बनना बता फीमेल लग रही है। अच्छा अब्दुल्ला भाई, ये कुछ और भी आप लाए ये हैं? भाई के, हमारे भाई के साथ आप कवरेज करिएगा बाद में। अच्छा, सही है। अभी आप यही लाए हैं? मेरी कोरंगी में शॉप है। सही है, सही है। अकॉर्डिंग टू बर्ड। सही है, अब्दुल्ला दो भाई, माल सब चाहिए। बच्चे आते हैं, मकाओ का भी बच्चा है, ग्रे पैट का भी बच्चा है, हर सब बच्चा अलहमदा हर चीज़ें होती है हमारे पास। अब्दुल्ला भाई, इसके साथ अपना कॉन्टैक्ट नंबर शेयर करिएगा। 0316-027-5417 लोकेशन कोरंगी। कोई हमारा व्यूअर है तो कमी बेची करके ला लेंगे।
इंशाल्लाह, नाम ले चैनल का इंशाल्लाह। डन है सही है। अल्लाह कमर भाई के साथ मौजूद है। कमर भाई सबसे पहले मैं आपसे पूछे चलूंगा, ये व्हाइट का क्या बच्चा आया हुआ है ना? वाइट रिंग नेक नहीं है, क्रीम रिंग नेक है। अच्छा क्रीम रिंग नेक है। इसकी क्या डिमांड कर रहे हैं आप? इसकी भाई 14,000 रुपये डिमांड कर रहे हैं। कोई भी आपका व्यूवर जाएगा इंशाल्लाह कमी पेशी कर देंगे। इंशाल्लाह। और ये पहाड़ी भी है? पहाड़ी का एक बच्चा है माशाल्लाह से, 2 टाइम फीड वाला, कोई भी व्यूवर देगा 13,000 रुपये का। 13,000 रुपए का। और छोटा बच्चा जो है ये रिंग नेक का है, ग्रीन रिंग नेक का 5,000 रुपये का। और ये ग्रीन रिंग नेक का छोटा बच्चा है लोकल कराची का, कोई भी व्यूवर लेगा ये भी 4,000 रुपये का लगा देंगे। सही है। इसके साथ जो है ये पूछे चलूंगा, बड़े बच्चे भी हैं आपके? जी जी बड़े बच्चे भी हैं, मैं आपको दिखाता हूँ एक बच्चा बाहर निकाल के। अच्छा ये बड़े बच्चों की क्या डिमांड करें? 2.5 महीने या 3 महीने का बच्चा है? भाई ये 4 महीने का बच्चा है, खुद खाने पीने वाला है। अच्छा कंटी भी आ रही है? मेल है? कंटी नहीं आ रही है, निशान ही होता है बच्चों के। अच्छा सही है सही है। कंटी आती है 1.5 साल के बाद। सही है। हाँ मैं वही बोला, 3 कहाँ से आ रही है? भाई इसकी 20,000 रुपये डिमांड कर रहे हैं। कोई भी आपके चैनल से आएगा 18,000 रुपये का दे देंगे। अच्छा इसके बाद आप कमर भाई अपना कॉन्टैक्ट नंबर शेयर करें। नंबर 0319299113, लोकेशन लियाकताबाद। और रिहाइश कहाँ किया? मेन डाकखाने की रिहाइश। मेन डाकखाने की रिहाइश है। कोई भी लेना चाहे भाई से, बच्चे बहुत अच्छे पीसीस में रखे हुए हैं, जानदार बच्चे। आप देख लें कि हाथ लगा रहे हैं तो वो फीड मांग रहे हैं, ये निशानी होती है एक्टिव की। सही है। तो आप भाई से आके लें और स्पेशली आप डिस्काउंट भी देंगे और ज़्यादा डिस्काउंट। सही है भाई, ज़्यादा कर लो। अच्छा सबसे पहले मैं आपका नाम पूछते चलूँगा, नाम क्या है? मोहम्मद राहत नाम है। राहत भाई ये आप कबूतर लेकर आए हुए हैं। अच्छा ये हैवी साइज के अंदर लका कहलाते हैं या क्या कहलाते हैं ये बताइए? अमेरिकन टेल है। इसको उठा के दिखाएंगे ज़रा, देख ले कबूतर माशाल्लाह कितना बड़ा है। इसी क्या डिमांड कर रहे हैं आप पेयर की? 6,000 रुपये डिमांड कर रहा हूँ मैं। 6,000 रुपये डिमांड कर रहे हैं। और हमारे व्यूअर्स को क्या दे देंगे? आपके कोई उससे आता है तो उसको हम 1,000 रुपये कम कर देंगे। अच्छा राहत भाई दिख रहा है, अपना मोबाइल नंबर शेयर करिएगा पहले। 03032897 कोई हमारा व्यूअर्स है ना तो उसके लिए स्पेशली और डिस्काउंट हो सके तो कर दिएगा। ये और मेरे पास घर पे और सारे पेयर्स भी हैं। हाँ पिशावरी रेसर भी हैं। आपका घर किस तरफ है थोड़ा बताएंगे? क्रॉसिंग पे फरंगी क्रॉसिंग में भाई का घर है। जो शौक करना चाहते हैं फैंसी कबूतर ये फ्रंट पेज भी दिखाता हूँ इसमें। दिखाइएगा। अरे माशाल्लाह, आप ये कुदरत का अमल देखें, इसके पर कैसे बने हुए भाई, कितने खूबसूरत है माशाल्लाह। ये देखें, ये फील्ड बैग की फीमेल है, इसके साथ फ्रॉस्टर का फीमेल है। अच्छा फ्रॉस्टर का मेल है माशाल्लाह। नकाबपोश भी कहा जाता है शायद इसे। सही है। तो आप मुझे बताइएगा इन दोनों का पेयर की क्या डिमांड कर रहे हैं? इसकी भी 6,000 रुपये डिमांड है। 6,000 रुपये डिमांड कर रहे हैं। कोई हमारा व्यूअर्स आपके फरंगी में आए तो आप उसको स्पेशल डिस्काउंट दिएगा? उसको खसूसी डिस्काउंट दिया जाएगा बस इंशाल्लाह। और इसके साथ से ये देसी की ब्रीड कहलाती है। ये जो है ये 3 कबूतर जो है ये कौन से कहलाते हैं? ये एक रेसर का पेयर है। सही है। और एक ये मादी है जोगिया घंटे का। अच्छा ये टोलों में उड़ाने के काम आती है आई थिंक। सही है। तो इसके बाद रात भाई कोई हमारा व्यूअर्स डिस्काउंट देगा और उसको कमी पेशी करके लाजमी देगा। भाई से ले सकते हैं जो कबूतर के शौकीन हैं, शौक करते हैं। आपके यहाँ ये भी होते हैं गोले लका ये सब भी है? मेरे पास देसी कबूतर भी है, पेयर्स भी है। कोई विजिट करना चाहे मेरी छत पे विजिट कर सकता है। बस डन हो गया रात भाई। कोई भी व्यूअर्स आपको विजिट करेगा तो उसको आप और लेने वाला बंदा कांटेक्ट करेगा, तंग करने वाला नहीं करिएगा। रात भाई डिस्काउंट करके देंगे। सही है सर। तो गाइस इसी के साथ जो है व्लॉग एंड करते हैं। उम्मीद है व्लॉग आपको पसंद आएगा। हमारे चैनल को लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि अगली आने वाली नोटिफिकेशन की आपको जरूर मिलती रहे। इसी के साथ जो मैं आपको दिखाता चलता हूँ, जो परिंदा मार्केट है ये देख लें। सही है। तो ये आज पूरी ही लगी नहीं है। सही है। ये सिर्फ एक छोटी सी जगह पे लगे जिसमें रश बहुत है। जितनी कवरेज हो सकती थी वो मैंने आपको करके दिखाई है इसके साथ। सही है। तो इसी के साथ थैंक यू सो मच। उम्मीद है आपको व्लॉग पसंद आएगा। अपना बहुत ख्याल रखें, अपनी फैमिली का बहुत ख्याल रखें एंड अल्लाह हाफिज़।